हेलो मिस्टर राम, आपका फ़ोन बज रहा है जी। राम जी, आपके चाहने वाले बार बार कॉल कर रहे हैं, प्लीज फ़ोन उठा लीजिए ना। हेलो मिस्टर राम, योर फोन इज रिंगिंग वेरी लेट, प्लीज पिक अप द कॉल। आपका फ़ोन का घंटी बहुत अधिक समय से बज रहा है मिस्टर राम, प्लीज 2-3 मिनट का समय निकालकर फ़ोन उठा लीजिए ना। क्या पता किसी को कोई ज़रूरी बात करनी होगी आपसे। प्लीज पिक अप द कॉल मिस्टर राम।